Bismillahirrahmanirrahim, my dear YouTube family members, I trust you are all right having a great time these days. I'm pretty sure that today's video would be quite helpful to you because here I'm going to attempt one of your English essays that was asked in your CSS paper 2021. The topic is universal human equality is your topic, okay? So, as usual, whenever you're going to make your mind that you are going to write something on a certain topic, so you need to have a more clarity, more understanding of the certain words. Here there are three words: universal, human equality, and third is utopic. What do you mean by universal? Universal means something that is associated with the entire world. Universal means global. What do you mean by human equality? Equality means equality among human beings, okay? Utopic means something that is a flawless or ideal state, or you can say that is more associated with utopia, like, okay? What would be the scope? Obviously, when we talk about universal human equality, ki dekh rahe, to equality, kis ki equality ki baat kar rahe hai? Ki aap usme do individuals ki equality ki baat kar rahe hai? Genders की equality की बात करें, or whether you are going to make a comparison between two communities or societies, and you are just going to make a comparison between two countries, or you are going to discuss the whole region or whole world as well. तो उसकी equality भी नहीं जरूरी है. Plus जब आप equality की बात करते हैं, तो what do you mean by equality? What would be the outcome? What is the purpose of equality? So equality means when you say yes, there should be human equality. Why human equality? Because there will be more well-being of individuals. So that would be the, you can say, the outcome of equality. Okay, nature, jab aap equality ki baat karte hain, ki equality ho sakti hai ya nahi ho sakti, to aap kehte hain ki equality bilkul exist nahi karti. So it means ki aap kis ki baat kar rahe hain? Aap biological differences ki baat kar rahe hain? Ya aap socio-cultural differences ki baat kar rahe hain? To aap usme se किस चीज को बेस बना के आप डिस्कशन करना चाह रहे हैं, अगेन यू नीड टू हैव मोर क्लैरिटी एज वेल. ओके, सो आफ्टर हैविंग गुड अंडरस्टैंडिंग ऑफ सर्टेन वर्ड्स, यू नीड टू बी कीप योरसेल्फ मोर अवेयर ऑफ की वर्ड्स ऑफ योर एसे टॉपिक. सो अगर हम इस ऐसे टॉपिक की बात करें, तो उसमें जो की वर्ड्स हैं वो बेसिकली अगेन दे वुड बी टू, यूनिवर्सल ह्यूमन इक्वालिटी और सेकेंड पे यूटॉपिक. तो इसमें आपने उसके फेवर में जाना है या उसके अपने अगेंस्ट जाना है, और वट वुड बी द you can say expected relationship that you are going to build. So that would be initially aapko in cheezon ka pata hona chahiye jab aap koi essay attempt karte hain. To okay, iske baad aapki jo next stage hogi wo hogi aapki outline, ki aapko basic cheezon ka pata chal gaya ki acha mera jo essay hai uski dynamics kaun si hongi, usme maine kin cheezon pe focus karna hai, uske accordingly you have to manage some arguments. उसकी बेसिक आउटलाइन उसकी बनाएंगे. बट एज यू नो वेरी वेल कि आप इनिशियली एक जो रिफाइंड आउटलाइन है, यू आर नॉट गोइंग टू जंप इन द बिगनिंग. इनिशियली यू आर गोइंग टू मेक अ रफ आउटलाइन. रफ आउटलाइन में आपके माइंड में जो चीज़ें आती हैं, यू कैन राइट इट डाउन रैंडमली. ठीक है, आप उसमें कहते हैं चाहे कि इंट्रोडक्शन होना चाहिए, एक कंक्लूजन होना चाहिए, उसमें कुछ थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव, हिस्टोरिकल डेवलपमेंट, उसमें ऑब्स्टेकल्स क्या हैं, उसमें स्ट्रगल अभी तक क्या लेके गई, अभी तक स्ट्रगल कौन सी जो है वो आपने इम्प्लीमेंट की हैं, और कौन सी स्ट्रगल्स जो हैं आपने उसके लिए इनिशिएट की हैं, सो ऑन एवरीथिंग. ओके, उसके बाद आप एक रफ आउटलाइन बनाते हैं कि okay, okay, what could be the better, what could be the, you can say, better scheme of presentation. ठीक है, अगर हम इसकी बात करें, तो इसमें जो आपकी आउटलाइन होगी, फर्स्ट ऑफ ऑल इंट्रोडक्शन, देन थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव, देन हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव. अंडर हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव देयर कुड बी द वेरियस अदर पैराग्राफ्स, सब पैराग्राफ्स एज वेल, दैट वन मे माइट रिलेट might be related to ancient Greece, फिर आपका ancient Egypt, ancient Rome, medieval period, age of enlightenment, industrial revolutions को further आप दो parts में कर लें, before World War II and after World War II. Okay, next आपकी जो main heading होगी outline में, कि reasons for considering universal human equality as a utopic, कि क्यों आप समझते हैं कि ये बिल्कुल जो है वो अचीव नहीं हो पा रही, या इंडिविजुअल्स को एक जैसे ट्रीट नहीं किया जा रहा, तो आप उसमें
फर्दर जो आपकी हेडिंग होगी वो पॉलिटिकल रीजंस में जो आपकी एग्जांपल्स होगी वो आर्मेनियंस की होगी। इसमें आपकी जो सेकंड आपकी हेडिंग होगी दैट विल बी रिलीजियस रीजन, रिलीजियस रीजंस में फर्दर उसके सब पैराग्राफ्स हो सकते हैं रिलेटेड टू सेक्सुअल ओरिएंटेशन, डिवोर्स लॉज, इनहेरिटेंस लॉज, लॉ ऑफ एविडेंस, और थर्ड पे आपका सोशियो कल्चरल रीजन। सोशियो कल्चरल रीजन्स में आपकी जो एग्जाम्पल्स हो सकती हैं यू मे हाईलाइट सर्टन सोशल ईवल्स ऑन द बेसिस ऑफ व्हिच इंडिविजुअल्स आर नॉट गोइंग टू बी ट्रीटेड इक्वल एंड इंडिविजुअल्स दे आर नॉट गोइंग टू बी गिवन अ फ्रीडम इन टर्म ऑफ देयर सर्टन राइट्स, इन टर्म ऑफ देयर सर्टन चॉइसेस, इन टर्म ऑफ देयर डिसीजन मेकिंग प्रोसेस। ठीक है, तो आप उसमें इस अटैक्स की एग्जांपल दे सकते हैं, ऑनर किलिंग की दे सकते हैं, और फिर आपका जो लैक ऑफ जेंडर्स फुल सोसाइटल पार्टिसिपेशन है कि वो उसमें आप डिफरेंट एजुकेशन है, इकोनॉमिक है, ब्ला ब्ला ब्ला, उसको जिक्र करके आप कह सकते हैं कि ये फर्दर उसके सब हेडिंग्स हो सकती हैं। देन यू कैन टॉक ऑफ नेक्स्ट जो कि आपका बुलेट हो सकता है अंडर द मेन हेडिंग दैट इज द रीजंस फॉर कंसीडरिंग यूनिवर्सल इनइक्वालिटी एज अ टॉपिक दैट रिलेट्स द पैट्रियार्कल फैक्टर्स, और फिर नेक्स्ट आप उसमें लीगल लकुनास की बात कर सकते हैं, और उसके बाद आपकी फिर जो मेन हेडिंग हो सकती है दैट वुड बी रिलेटेड ऑब्स्टेकल्स टू एनफोर्समेंट ऑफ यूनिवर्सल ह्यूमन इक्वालिटी ऑन द बेसिस ऑफ व्हिच यू आर गोइंग टू कंक्लूड दैट यस यूनिवर्सल ह्यूमन इक्वालिटी एज अ टॉपिक। आप उसमें कहते हैं कि जो फेलियर है ऑफ स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसकी वजह से जो जेंडर बेस्ड वायलेंस है वो ज़्यादा हो रहा है, फिर एब्सेंस ऑफ पार्लियामेंट्री डिस्कशंस जिसकी वजह से आपका जो लॉ मेकिंग है दैट इज गोइंग टू बी कॉम्प्रोमाइज, यू कैन टॉक ऑफ लैक ऑफ ओवरसाइट ऑफ जुडिशियल एक्टिविज्म, और फिर जो रेसिज्म का इशू एग्जिस्ट कर रहा है उसकी बात कर सकते हैं। देन यू कैन टॉक ऑफ एब्सेंस ऑफ जुडिशियल अकाउंटेबिलिटी और लैक ऑफ इम्प्लीमेंटेशन ऑफ इंटरनेशनल लॉ जिसकी बेसिस पे जो इंडिविजुअल है वो जैसे फिट नहीं होते, एंड फाइनली यू आर गोइंग टू मेक योर कंक्लूजन ऑन द बेसिस ऑफ योर अबव डिस्कशन। सो एज यू आर अवेयर ऑफ इट that there should be symmetry between your introduction and conclusion. I'm not talking of repetition of words, I'm talking of repetition of ideas. Okay, so that's all about outline. Okay, so after making outline, you obviously when you are going to start from introduction, so you need to have a better thesis statement as well. कि जो थीसिस स्टेटमेंट है दैट वुड बी रिफ्लेक्शन ऑफ योर एसे, दैट वुड बी रिफ्लेक्शन ऑफ योर मेन व्यू पॉइंट, एंड दैट इज गोइंग टू अनलाइटन द रीडर दैट व्हाट यू आर थिंकिंग ऑन व्हिच पैरामीटर्स यू आर गोइंग टू मेक सच डिस्कशन। ओके, तो अगर हम इस एसे की बात करें यूनिवर्सल ह्यूमन इक्वालिटी एज अ टॉपिक, so actually for your convenience I'm going to make my own thesis statement, but if you can make another thesis statement, yes please go ahead and you can make another thesis statement in comment section of this video. Okay, so the thesis statement would be, one of your thesis statement would be, in an era of economic and political globalization, the principle of universal human equality is not only a promise of global betterment, but also an important tool for protecting human beings against cruelty, injustice, and degradation. Through realization of their socio-cultural, political, economic, religious, and legal rights. And often it is linked to the United Nations Declaration of Universal Rights of 1948. Yes, that is UNDHR, United Nations Declaration of Human Rights, yes, 1948, which supports the belief that everyone, by virtue of her or his belief, is entitled to receive equal concern, autonomy, dignity, empowerment, participation and respect, though never actualized uniformly across the world. So that would be your thesis statement. अच्छा, इसमें जो by virtue of his or her है, इसमें आप humanity की भी बात कर सकते हैं. So it's up to you. Okay. Next. फिर हम इसमें जो introduction में जो possible points हो सकते हैं आपके, कि जो human beings हैं उनकी
इक्वल वर्थ है, उनकी इक्वल इंपॉर्टेंस है, उसमें कोई सुपीरियर नहीं है, कोई इंफीरियर नहीं है, जिसकी वजह से वो इक्वली ट्रीट होने चाहिए। और जो ह्यूमन इक्वालिटी है दैट इज अ प्रोजेक्ट ऑफ ग्लोबल बेटरमेंट। और जो जब हम यूनिवर्सल ह्यूमन इक्वालिटी की बात करते हैं तो हम कहते हैं दिस इज समथिंग दैट इज आइडियल, एवरीबॉडी इज डिजायरस ऑफ हैविंग दैट सिचुएशन एंड एवरीबॉडी इज डिजायरस ऑफ प्रोटेक्शन of life and dignity of life of all individuals. लेकिन ये चीज़ uniformly आप वर्ल्ड में एग्जिस्ट नहीं करते कि वो आप कह सकते हैं जी कि कंपैरिजन कंपैरेटिव एनालिसिस में कि दिस कंट्री दिस रीजन इज अ बेटर इज कम्पेयर टू अदर, पर आप ये कहें कि पूरी दुनिया में वो एक जैसा है तो दैट माइट नॉट बी पॉसिबल। ओके, और फिर हम कहते हैं कि मोस्टली ये क्यों ऐसा नहीं होता, क्योंकि जब हम ह्यूमन इक्वालिटी की बात करते हैं तो इंडिविजुअल्स को जो जज किया जाता है, उनको जो असेस किया जाता है, वो ऑन द बेसिस ऑफ you can talk of their indigenous nation on the basis of religion, on the basis of class, communities, state, ठीक है, and on the basis of genders as well. तो different bases हैं जिसकी वजह से individuals को assess किया जाता है और individuals के पास एक जैसे options नहीं रहते। ओके, और फिर अगर हम बात करें कि टू दिस ह्यूमन इक्वालिटी डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो कहाँ से आप कौन से हैं, तो हम उनको मोस्टली वी आर गोइंग टू लिंक इट विद यूनाइटेड नेशन डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स जो कि 1948 का है, या फिर उसके बाद आप जो बाकी कन्वेंशन हुई हैं लेटर ऑन 1960s में, और उसके बाद आप जो 1990s में हुई हैं यूनाइटेड कॉन्फ्रेंस ह्यूमन राइट्स, आप उनकी बात करते हैं। तो एनी ओ हम कहते हैं कि ये जो जितनी भी जो कि अभी currently the conventions and practices which are going to be enforced for human equality, तो हम कहते हैं कि इससे इनको जो ये basically इनके जो principles हैं they are going to be derived from other documents, ठीक है, वो कौन से हैं कि सबसे पहले हम कहते हैं मैग्ना कार्टा दैट वॉज साइंड इन 1215। अब मैग्ना कार्टा में ये था कि जो विडो है, विडो हैविंग अ प्रॉपर्टी she was given a right even not to marry again, पहले उसके लिए मैंडेटरी था कि एक वो विडो जिसके पास प्रॉपर्टी होगी कि उसके लिए मैंडेटरी था कि वो शादी करे, तो उसको किसी हद तक आज़ादी दे दी गई, फ्रीडम ऑफ चॉइस। और मैग्ना उसमें मैग्ना कुछ और भी चीज़ें थी कि फॉर एग्जाम्पल हम बात करें कि जिसमें जो प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी राइट्स जो थे फॉर द फर्स्ट टाइम वो दिए गए, और एक किंग और उसकी सब्जेक्ट्स के दौरान जो रिलेशनशिप था, बैलेंस रिलेशनशिप, ये मैग्ना कार्टा जो है उसको सपोर्ट करता है। उसके बाद हम पिटीशन ऑफ राइट्स की बात करें तो पिटीशन में जो आर्बिट्ररी पनिशमेंट्स हैं या ट्रायल्स हैं ये उससे रिलेटेड था। ओके, सिमिलरली यू कैन टॉक ऑफ यूएस कॉन्स्टिट्यूशन 1787, पिटीशन ऑफ राइट्स 1628 था, ठीक है, फिर फ्रेंच डिक्लोरेशन, जो फ्रेंच डिक्लोरेशन की जब हम बात करते हैं 1789 फ्रेंच डिक्लोरेशन जो कि आपको पता ही है कि उसमें बेसिकली वो बिलीव इक्वालिटी पे करता था, ठीक है। और उसके बाद अगर हम बात करें यूएस बिल ऑफ राइट्स 1791, तो जो यूएस बिल ऑफ राइट्स है उसमें ये फ्रीडम ऑफ रिलीजन, फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ मूवमेंट और इस तरह के जो राइट्स हैं दे वर प्रोटेक्टेड। ओके ओके, और अगर हम मेजर क्लासिफिकेशन की बात करें या राइट्स की बात करें तो हम कहते जिसकी बेसिस पे हम कहते हैं कि इंडिविजुअल्स दे कैन बी मेड इक्वल, तो वो क्लासिफिकेशन हम कहते हैं कि एक तो उनके जो इंटेग्रिटी राइट्स हैं जो कि रिलेटेड टू लाइफ और इंडिविजुअल इन्वॉल्वेबिलिटी से रिलेटेड हैं, फिर आपके सिविल और पॉलिटिकल राइट्स हैं जो कि रिलेट करते हैं विद जो कल्चरल एक्टिविटीज और फ्रीडम ऑफ असेंबली और उससे रिलेटेड हैं, फिर आपके सोशियो इकोनॉमिक राइट्स हैं, और जो आपके सोशियो इकोनॉमिक राइट्स हैं दे आर मोर रिलेटेड विद योर कल्चरल एंड मटीरियल एग्जिस्टेंस, और लास्ट वन इज आपके जो कलेक्टिव राइट्स है, कलेक्टिव राइट्स मीन्स आपके जो कम्युनिटी और इंडिजिनस राइट्स है, ठीक है, सच एज डेवलपमेंट। ओके, नो यू कैन टॉक ऑफ थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव, अगर हम इसमें थ्योरी की बात करेंगे तो ऑब्वियसली यू कैन टेक सपोर्ट फ्रॉम लिबरल थ्योरी। लिबरल थ्योरी स्टेट्स दैट ऑल इंडिविजुअल्स दे आर इक्वल एंड नो इंडिविजुअल कैन बी गिवन प्रायोरिटी ओवर अदर ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट, रिलीजन, बिलीफ, gender or something like that. So if individuals are equal, it means they should be treated equal and they should be given same respect, they should be given same prestige, they should be given equal opportunities and they should be given equal opportunities of participation in different activities as well. Or दूसरी जो थ्योरी है, पॉसिबल थ्योरी जिसको आप सपोर्ट कर सकते हैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू को सपोर्ट करने के लिए, सो दैट इज अ नॉर्मेटिव ऑर्डर थ्योरी। जब हम नॉर्मेटिव ऑर्डर थ्योरी की बात करते हैं तो वो कहते हैं कि ह्यूमन बीइंग्स आर एंटाइटल्ड टू बी ट्रीटेड विद एटलीस्ट विद रिस्पेक्ट,
ठीक है, और उस रिस्पेक्ट का जो क्राइटेरियन है दैट इज जस्ट जस्टिस, कि जो जो मॉरल रिस्पेक्ट है, इंडिविजुअल चाहते हैं कि उनको एक जो एक सिविलाइज्ड बिहेवियर है वो उनको मिले, तो जब वो एक्सपेक्ट करते हैं कि उन्हें सिविलाइज्ड बिहेवियर मिले तो वो दूसरों और दूसरे इंडिविजुअल भी उस इंडिविजुअल से एक्सपेक्ट करते हैं कि उनको भी सिविलाइज्ड बिहेवियर मिले, तो जिसकी बेसिस पे हम कहते हैं कि जो ह्यूमन है दे कुड बी ट्रीटेड ऑन इक्वल फुटिंग, नो वन इज सुपीरियर नो वन इज इनफीरियर, सो दे कैन एंजॉय सेम प्रिविलेज एंड सेम रिस्पेक्ट एंड डिग्निटी। अगर हम हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव की बात करें, सो इन हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव यू कैन गिव सर्टेन एग्जांपल फ्रॉम एंशिएंट ग्रीस, कि एंशिएंट ग्रीस में जो स्लेव जो थे उनको समझा जाता था कि दे आर डिप्राइव्ड ऑफ देयर राइट्स एंड दे आर सपोज्ड टू परफॉर्म जस्ट देयर ड्यूटीज, सो देयर वाज अ क्लियर कट डिवीजन बिटवीन मास्टर्स एंड स्लेव्स, सो मास्टर्स दे वर गोइंग टू बी कंसिडर्ड एज रूलर्स और जो स्लेव्स थे उनको ऑप्रेस किया जाता था, और ये जो चीज थी दैट वाज इवन दैट वाज गोइंग टू बी सपोर्टेड बाय सर्टेन इंटेलेक्चुअल थिंकर्स एज वेल, कि अगर हम एरिस्टोटल की बात करें जो कि ग्रीक फिलोसोफर था, तो एरिस्टोटल की जो बुक थी दैट वाज पोलिटिया, अब उसमें वो ये कहता है कि सम इंडिविजुअल्स जो हैं दे आर टू रूल एंड अदर्स टू बी रूल्ड, ठीक है, तो अब इसमें भी कि जो स्लेव्स थे उनको किसी तरह से भी इवन एकेडेमिया में भी उनकी कोई रिस्पेक्ट नहीं थी, ठीक है, और उनके राइट्स की बात नहीं होती थी, और वो सोसाइटी में ऐसा चुन की जो आइडेंटिटी है दैट वाज अ क्वेश्चनेबल, और उनको दूसरे जो स्लेव्स थे और एक जो इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल है दोनों को एक जैसा नहीं समझा जाता था। और अगर हम एंशिएंट रोम की बात करें तो एंशिएंट रोम में जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज थी, पॉलिटिकल एक्टिविटीज मेल और फीमेल के अगर हम जेंडर्स की डिस्कशन में जाएं तो वहां पे जो मेल था, ऑल्दो मेल और फीमेल को एंशिएंट रोम में अपॉर्चुनिटीज की काफी हद तक इक्वल थी, बट स्टिल जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज थी वो ज्यादातर मेन के फेवर में थी और जो वेमेन थी उनको पॉलिटिकल एक्टिविटीज उनके लिए नहीं थी, सो अगेन देयर वाज के जो जॉन जस्ट व्हेन यू टॉकिंग ऑफ ह्यूमन ऑन द बेसिस ऑफ जेंडर, ठीक है, तो ऑन द बेसिस ऑफ सेक्स उनको इक्वल ट्रीट नहीं किया जाता था इन टर्म ऑफ सोशल पार्टिसिपेशन, इन टर्म ऑफ पोलिटिकल पार्टिसिपेशन। इसी तरह जब हम एंशियंट इजिप्ट की बात करते हैं तो अगेन सिचुएशन इजिप्ट में कंपैरेटिवली रोम और ग्रीस सिचुएशन बेहतर थी, बट स्टिल अगर हम इजिप्शियन सिविलाइजेशन की बात करें सो जो वेमेन थी वेमेन का जो रोल था वो गर्भ की हद तक ज्यादा था, और जो ऑक्यूपेशंस थे स्पेशली व्हेन यू टॉकिंग ऑफ ऑक्यूपेशंस, तो ऑक्यूपेशंस में क्लियर कट डिवीजन थी कि अगर आपने एडमिनिस्ट्रेटर होना है, अगर आपने जनरल होना है, अगर आपने मेयर होना है, ठीक है, अगर आपने हेड ऑफ कम्युनिटी होना है तो वो दैट इज मैन ओरिएंटेड, ठीक है, और अगर आप फीमेल की बात करें तो वो जो आप इसमें जो डोमेस्टिसिटी है, जो डोमेस्टिक अफेयर्स के मैनेजमेंट है, जो किचन रिलेटेड एक्टिविटीज हैं वो वुमेन के साथ एसोसिएटेड थी, तो जो इंडिविजुअल्स थे इंडिविजुअल्स के पास इक्वल अपॉर्चुनिटीज नहीं थी इन कम्युनिटी पार्टिसिपेशन। ओके, अगर आप मेडिवल पीरियड की बात करें जो कि 15-16 में आ जाता है, सॉरी मेडिवल पीरियड 16-17 में आ जाता है, ओके ओके, तो जो मेडिवल पीरियड है 16 सेंचुरी में, इसमें इस मेडिवल पीरियड को डार्क एजेस ऑफ यूरोप भी कहा जाता है, तो यहाँ पे जो रिलीजियस अगर हम बात करें डिस्क्रिमिनेशन, तो रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज्यादा थी, और जो फ्रीडम ऑफ रिलीजन है दैट वाज अ क्वेश्चनेबल, और इसमें स्पेशली जो कैथोलिक्स थे दे वर नॉट गोइंग टू टॉलरेट अदर इंडिविजुअल्स हु वर हैविंग अदर रिलीजियस आइडियोलॉजी, उनको वो दूसरों को टफ टाइम देते थे और उनकी जो अपॉर्चुनिटीज थी लाइफ में उनको लिमिटेड कर देते थे, तो अगेन जो कैथोलिक्स थे दे वर गोइंग टू बी कंसिडर्ड मोर सुपीरियर, और जो दूसरे थे दे वर गोइंग टू बी कंसिडर्ड इनफेरियर, सो सोसाइटी दैट वाज गोइंग टू बी डिवाइडेड ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन। इसी तरह जब हम एज ऑफ एनलाइटनमेंट की बात करते हैं, जो कि इन एज ऑफ एनलाइटनमेंट जो है दैट इज 18th और 19th सेंचुरी की जब हम बात करते हैं, तो एज ऑफ एनलाइटनमेंट को हम एसोसिएट करते हैं विद फ्रेंच रेवोल्यूशन दैट वाज इन 1789, और यू कैन टॉक ऑफ नेपोलियनिक वॉर दैट वाज गोइंग टू बी कैरीड आउट फ्रॉम 1804 टिल 1815। तो अगेन जो एज ऑफ एनलाइटनमेंट है कि आपकी जो 18th-19th सेंचुरी है उसमें ये समझा जाता था कि बेसिकली जो इंडिविजुअल्स हैं इंडिविजुअल्स दे आर नॉट इक्वल, अब इंडिविजुअल्स जो होंगे दे वुड बी ट्रीटेड ऑन द बेसिस ऑफ देयर एथनिक
belongings. They would be treated on the basis of the class. They would be treated on the basis of their religious ideology, and they would be treated on the basis of their certain skills. So not necessarily that on the basis of hereditary or individual they are going to be treated equally. That's not the case. तो वहाँ पे भी अगर हम बात करें तो हम कहते हैं कि जो individuals हैं उनको एक जैसा treat नहीं किया जाता था. Then you can talk of industrial revolution. कि industrial revolution ने जब human जो थे उनको economic opportunities उनके लिए open की और individuals में जो किसी हद तक उनके जो फ्रीडम है, सिविल राइट्स हैं, स्पेशली राइट टू मूवमेंट, राइट टू जॉब, उसमें वो फ्रीडम तो आई बट उसमें भी कुछ कॉम्प्लिकेशंस थी. कॉम्प्लिकेशंस को किस तरह से थी कि अगर हम वर्ल्ड वॉर सेकेंड जो है, अगर हम उससे पहले की बात करें तो वर्ल्ड वॉर टू जो है उससे पहले जो स्लेव ट्रेड थी दैट वॉज गोइंग टू बी कैरिड आउट और जो स्लेव्स थे, स्लेव्स को अगेन उनके कोई राइट्स नहीं थे और स्लेव जो थे उनको फॉर इकोनॉमिक पर्पसेस एंड फॉर अदर पर्पसेस उनकी जो ट्रेड थी दैट वाज गोइंग टू बी कंसीडर्ड वेरी लेजिटिमेट. ओके, अब इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए बाद में जब आफ्टर वर्ल्ड वॉर फर्स्ट जो है इस पे लॉ मेकिंग भी हुई, लेकिन एट द सेम टाइम जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशंस था उसमें जो सर्टन ह्यूमन बींग्स थे उसमें उनके पास ख़ास तौर पर उनके जो राइट्स हैं रिलेटिंग टू जॉब, खासतौर पे अगर हम देखें ना कि हम कहते हैं कि जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई, आपकी इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ ओपन हुई, तो उस इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ में जो इंडिविजुअल्स थे उन इंडिविजुअल्स के जो एम्प्लॉयमेंट राइट्स थे दे वर गोइंग टू बी कम्प्रोमाइज और उनके जो एम्प्लॉयमेंट राइट्स थे उनकी प्रोटेक्शन जो थी दैट वॉज कंसिडर वेरी एसेंशियल. तो इसलिए फिर इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन दैट वॉज कॉन्स्टिट्यूटेड इन 1919, बट अगेन you know international labor organization that was outcome of league of nation that was going to be made after end of world war first. Okay, but lekin jo league of nation couldn't survive and couldn't achieve its target uski kyunki peace jo tha that couldn't be established aur individual jo the unke jo integrity rights hain that integrity rights they were not going to be secured kyunki ek to ye hua ki jo जापान था, जापान्स इन्वेंशन ऑफ चाइना इन 1931 एंड मंचूरिया इन 19 अगेन दैट इज 1931 और जो इटलीज इन्वेंशन ऑफ इथोपिया इन 1935, तो जिसकी वजह से जो इंडिविजुअल्स थे दे वर हैविंग नो पीस ऑफ माइंड और ऐसा पीस जो था वर्ल्ड में वो एस्टेब्लिश ना हो सका और आपके जो ऑब्जेक्टिव्स थे जिसकी वजह से इंडिविजुअल्स को अपने इक्वल ट्रीट करना था और उनके जो वर्कर्स के राइट को अपने प्रोटेक्ट करना था थ्रू इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, उस तरह की वो चीज़ें अचीव ना हुई. फिर अब वर्ल्ड वॉर सेकेंड की बात करते हैं कि वर्ल्ड वॉर सेकेंड के बाद अगर हम बात करें तो वर्ल्ड वॉर सेकेंड के बाद भी एज सच जो है जो इंडिविजुअल्स हैं उनको अभी तक एक बैलेंस सोसाइटी उनको नहीं मिल सकी. इसमें जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है कि स्टिल 800 मिलियन पीपल करंटली दे आर लिविंग इन सच रीजन विच आर you can say which are going to which are subject of fragility, conflict and violence. और इसमें से अगर हम बात करें कि इसकी सेक्सुअल वायलेंस के हिसाब से भी, तो इवन आज के दौर में भी जो सेक्सुअल वायलेंस है, सेक्सुअल वायलेंस दैट इज गोइंग टू बी कैरिड आउट और इंडिविजुअल्स जो हैं उनके पास इक्वल उनके पास उनके जो राइट टू लाइफ के साथ साथ उनके जो उनके जो प्रोटेक्शन ऑफ देयर बॉडी है वो उस तरह से सिक्योर नहीं है. और जब हम सेक्सुअल वायलेंस की बात करते हैं तो उसमें से एक जो उसकी फॉर्म है दैट इज़ द फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन. सो स्टिल ये जो रिपोर्ट है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की 2020 की कि स्टिल दुनिया में 200 मिलियन पीपल जो हैं दे आर विक्टम ऑफ फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन. ठीक है, जब हम फीमेल की बात करते हैं. ओके, अब इस 200 में से जो 80 मिलियन फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन 80 मिलियन फीमेल की जो जेनिटल म्यूटिलेशन हुई है वो सिर्फ अफ्रीका में, जस्ट अफ्रीका में है. ठीक है, तो इट मीन्स स्टिल उनके पास जो एक राइट है इंडिविजुअल्स के पास, ठीक है, प्रोटेक्शन ऑफ देयर यू कैन टॉक ऑफ प्रोटेक्शन ऑफ देयर लाइफ, क्योंकि इसमें जो फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन बहुत सारी फीमेल्स की डेथ हो जाती है ड्यू टू एक्सेसिव ब्लीडिंग. तो राइट टू लाइफ जो है वो इक्वली अवेलेबल नहीं है, जिस तरह मेल के पास उस तरह फीमेल के पास भी हो. ओके, स्टिल यू कैन टॉक ऑफ इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज एज वेल. ठीक है, कि एक तो हम बहुत सारे जब
इसलिए हम कहते हैं ना ये टॉपिक, क्योंकि आप उसको डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं। तो अगर हम इकोनॉमिक इक्वलिटी की भी बात करते हैं कि दुनिया में सारे इंडिविजुअल्स के पास इक्वल अपॉर्चुनिटीज नहीं है, क्यों नहीं है कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन फॉर इकोनॉमिक कोऑपरेशन एंड डेवलपमेंट है, उनका जो डाटा है 20 का, उसमें वो ये कहते हैं कि अभी भी 28 कंट्रीज वो हैं जिन्होंने अभी भी लॉ मेकिंग नहीं की कि फीमेल को राइट टू इनहेरिट प्रॉपर्टी जो है उसको इंश्योर किया जाए, और स्टिल देर आर 88 कंट्रीज, यू कैन से द फिगर दैट रिमेंस इन 80s, के अभी भी एक मेजर जो नंबर ऑफ कंट्रीज वो हैं जहाँ पे जो ऑक्यूपेशंस हैं दे आर रिस्ट्रिक्टेड फॉर ओनली स्पेसिफिक जेंडर, सो ऑल जेंडर्स दे आर नॉट गोइंग टू बी प्रोवाइडेड इक्वल अपॉर्चुनिटीज इन टर्म ऑफ इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज। So, and when you're talking of a global gender gap report 2021, that states that when you're talking of a pay, when you're talking of pay parity, so still it would be required almost one century if you want to overcome pay gap differences, okay, between male and female. Okay, next हम बात करते हैं कि what could be the reasons for considering universal human equality as a utopic. So there could be various reasons. First of all, I'm going to discuss here the political reasons. कि एक तो आपकी political reasons हैं जिसकी basis पे जो individuals हैं, they are not going to be treated equally. उनके जो integrity rights हैं, उनकी जो community rights हैं, उनके जो civil rights हैं, और उनके जो cultural rights हैं, they are not going to be protected. So you can talk example of Armenians. जो आर्मेनियंस थे, आर्मेनियंस दे वर एथनिक ग्रुप एंड दे वर लिविंग अंडर ऑटोमन ऑफ दे वर लिविंग अंडर ऑटोमन एम्पायर एंड दे वर गोइंग टू बी रूल्ड बाय टर्क्स ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर फर्स्ट, क्योंकि वो क्रिश्चियंस जो कि मुस्लिम एरिया में रह रहे थे, दे टुक द अपॉर्चुनिटी एंड दे सपोर्टेड द अलाइड पावर्स ऑफ वर्ल्ड वॉर वन, ठीक है, जिसकी बेसिस पे जो टर्क्स थे उन्होंने जो आर्मेनियंस थे उनको डिप्राइव कर दिया उनके घरों से, एंड मैनी आर्मेनियंस दे वर सेंट टू सीरियन डेजर्ट, और वहाँ पे ड्यू टू स्टारवेशन मैनी आर्मेनियंस दे लॉस्ट देयर लाइव्स, व्हेन दे केम बैक एट दैट टाइम दे बिकेम होमलेस एंड दे वर गोइंग टू बी ट्रीटेड इन इनह्यूमन वे, तो दैट वॉज अ इशू ऑफ जीनोसाइड एज वेल। और जस्ट यू कैन टॉक ऑफ आर्मेनियंस फ्रॉम 2015 एंड सॉरी यू कैन टॉक बिटवीन 1915 टू 1916, 600,000 आर्मेनियंस दे लॉस्ट देयर लाइव्स इन वन ईयर, ओके। नेक्स्ट यू कैन टॉक ऑफ रिलीजियस रीजंस दैट समटाइम इंडिविजुअल्स दे आर नॉट गोइंग टू बी ट्रीटेड इक्वली ड्यू टू देयर डिफरेंसेस ऑफ देयर रिलीजन, एंड इंडिविजुअल्स दे आर नॉट गोइंग टू सी देमसेल्व इन सच पोजिशन वेयर दे कैन हैव ऑल अपॉर्चुनिटीज, बिकॉज पर्टिकुलर रिलीजन आर वन रिलीजन दैट इज गोइंग टू मेक अ डिवीजन विद इन इट्स ओन फॉलोअर्स। उसकी अगर हम बात करें सो वन एग्जाम्पल कुड बी सेक्शुअल ओरिएंटेशन, स्पेशली वेन यू टॉकिंग ऑफ सम रिलीजन दे आर गोइंग टू सपोर्ट हिट्रोसेक्शुअलिटी, एंड सम वेन यू टॉकिंग ऑफ अनदर कम्युनिटी सो मे बी दे आर गोइंग टू सपोर्ट होमोसेक्शुअलिटी एज वेल। तो ये जो आपकी एक अगर हम राइट टू मैरिज की बात करते हैं, सो अगेन दैट इज नॉट गोइंग टू बी एक्सेप्टेड एंड दैट इज नॉट गोइंग टू बी इम्प्लीमेंटेड यूनिफॉर्मली, सो डिफरेंट कंट्रीज दे आर गोइंग टू हैव देयर ओन क्राइटेरिया डिपेंडिंग ऑन देयर रिलीजियस आइडियोलॉजीज, ठीक है। इसी तरह वेन यू टॉकिंग ऑफ डिवोर्स लॉज, ठीक है, कि कुछ कंट्रीज में आप देखते हैं कि मेल और फीमेल बोथ दे कैन डिवोर्स ईच अदर एंड दे कैन टेक अ डिसीजन टू गेट सेपरेटेड, बट वेन यू टॉकिंग ऑफ सम सोसाइटीज स्पेशली मुस्लिम सोसाइटीज, सो अगेन दैट इज इन देयर रिलीजियस दैट इज देयर रिलीजियस बिलीव दैट ओनली अ मेल कैन इशू डिवोर्स टू हिज फीमेल, एंड येस ओनली अ फीमेल कैन एक्सरसाइज द राइट टू डिवोर्स इफ दैट राइट हैज बीन डेलीगेटेड, ओके, बाय अ मेल। तो अगेन हम कहते हैं कि वो इक्वल नहीं है। सिमिलरली व्हेन टॉकिंग ऑफ इनहेरिटेंस लॉस, कि जो कुछ स्टेट्स हैं वहां पे जो राइट टू इनहेरिट प्रॉपर्टी है दैट इज ऑन इक्वल फुटिंग इररिस्पेक्टिव ऑफ जेंडर, मेल और फीमेल बोथ आर एंटाइटल्ड टू रिसीव राइट टू प्रॉपर्टी receive to receive certain property through inheritance. But when you're talking of a Muslim community, so in Muslim community, you know, in a Sharia law, male has been given more weightage in term of getting
प्रॉपर्टी थ्रू इनहेरिटेंस एज कम्पेयर टू फीमेल, क्योंकि मेल के जो शेयर है वो दो है और फीमेल का शेयर एक है इनहेरिटेंस में. नेक्स्ट यू कैन टॉक ऑफ लॉ ऑफ एविडेंस, के कुछ कंट्रीज में आप कहते हैं कि जो इरिस्पेक्टिव ऑफ मेल और फीमेल उनमें के जो एविडेंस विटनेस है उसमें उनको इक्वली ट्रीट किया जाता है, बट व्हेन यू टॉकिंग ऑफ शरिया लॉ तो अगेन उसको वो इक्वल नहीं है. क्यों नहीं है? फाइनेंशियल मैटर्स में जो दो फीमेल हैं उनकी गवाही एक मर्द के बराबर है. सिमिलरली व्हेन यू टॉकिंग ऑफ हदूद ऑर्डिनेंस, तो हदूद ऑर्डिनेंस में अगर आपको विटनेस चाहिए थे तो जहाँ पे हदूद ऑर्डिनेंस में चार आपको विटनेस चाहिए थे तो चारों के चारे मेल होने चाहिए, ठीक है, फीमेल उसमें वो एज अ विटनेस के तौर पर आ ही नहीं सकती थी. तो अगेन हम कहते हैं कि अभी दिस इज नॉट अवर पॉइंट ऑफ डिस्कशन कि व्हाट इज गुड व्हाट इज बैड, वी आर टॉकिंग ऑफ इक्वालिटी दैट वेदर ऑल इंडिविजुअल्स वेदर दे कुड बी गिवन अ सेम ट्रीटमेंट और नॉट, दैट इज अवर पॉइंट राइट नाउ. Okay, so we can say due to your own religious differences, you can't say that all individuals are going to be treated across the globe in a uniform way. Okay, so that's why this is one of the reasons that we took such point in our thesis statement that yes, universal human equality is a utopic because in all individuals they have their different opportunities in the world. Similarly, when you're talking of certain philosophers, that even some people they are going to lose their life due to their due to their different ideology, religious ideology, or when you are going to challenge the existing religious ideology, and here you can. Here you can give example of philosopher Socrates. जो Socrates था, basically he was executed just on the basis that he's going to believe in wrong god. Okay, and corrupting the youth. हम कहते हैं कि इसकी basis पे sometime आप अपनी जो right to life है, वो आप lose कर जाते हो having different opinion in your religious teachings. ओके, नेक्स्ट सोशियो कल्चरल रीजंस में आप इससे अटैक्स की बात कर लें कि सम टाइम आपका जो कल्चर है उसमें इंडिविजुअल्स के पास इक्वल अपॉर्चुनिटीज नहीं होती, या आपका जो कल्चर है वो आपको इक्वल अपॉर्चुनिटीज नहीं देता. अब एसिड अटैक्स की हम बात करें तो पूरी दुनिया में जो एसिड सर्वाइवल ट्रस्ट इंटरनेशनल है, दैट स्टेट्स दैट बेसिकली अक्रॉस द ग्लोब अराउंड 1500 केसेस ऑफ एसिड अटैक्स दे आर गोइंग टू गेट रिपोर्टेड ऑन एनुअल बेसिस एंड नंबर ऑफ केसेस दैट रिमेन अनरिपोर्टेड दैट इज अलार्मिंगली हाई. ओके, बट स्टिल acid attacks, that is number of acid attacks, they are going to be reported across the globe irrespective of region, irrespective of ethnicity and irrespective of religion. Okay, but still jab hum acid attacks ko dekhte hain to acid attacks mein iska victim mostly kaun banta hai, to mostly uska jo victim hai wo female banti hai. Kyun banti hai? Ki hum kehte hain ki unka jo right, unka jo ek when they are going to refuse offer for marriage, sex, or some time of, you can say, marriage, land disputes as well, property disputes as well, jiski basis pe wo again hum ye kehte hain ki jo individuals hain us culture mein, ki normally aap dekhe ki jo acid attacks ki puri duniya mein agar 1500 cases hain, so more than 50% Pakistan mein, to agar Pakistan mein more than 750 hain, to usme se jo 50% hai, that is just in southern Punjab. तो अगेन कि आपका कल्चर जो है उसमें एक सर्टन जो सोशल ईवल है दैट इज गोइंग टू बी कैरीड आउट, और आपके कल्चर में जो मेल है उस वो जो है वो ज्यादा इगोइस्टिक बिहेवियर जो है वो शो करता है, और वो इज गोइंग टू बिहेव इन अ पर्टिकुलर वे इफ हिज ऑफर इज गोइंग टू बी रिजेक्टेड, या उसकी जो से है इफ दैट इज गोइंग टू बी इग्नोर्ड, या उसकी एडवाइस जो है दैट इज गोइंग टू बी बिलिटल्ड. ओके, और अगेन हम कहते हैं कि उसकी वजह से जो इंडिविजुअल्स हैं वो, आपको पता है कि जब जो बंदा एसिड अटैक का विक्टिम बनता है उसके 70% चांसेस उसके होते हैं कि वो मर जाएगा, 30% चांसेस उसके सर्वाइवल के होते हैं. तो अगेन फिर उसकी जो कॉम्प्लिकेशंस, मेडिकल कॉम्प्लिकेशंस, जो सीवियर पेन है, उसके डिसफिगरमेंट है, और उसके बाद सोसाइटी की कॉम्प्लिकेशंस के वो इंडिविजुअल अपना फेस छुपाता है, वो पब्लिक पार्टिसिपेशन में नहीं जा सकता, वो फेस्टिवल्स में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता, ठीक है, समथिंग लाइक दैट. इसी तरह जब हम ऑनर किलिंग की बात करते हैं कि जो ऑनर किलिंग है अकॉर्डिंग टू यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड के जो पूरी दुनिया में जो ऑनर किलिंग के केसेस हैं ऑन एनुअल बेसिस इन 2020, ठीक है, अगर हम उसकी बात करें तो हम कहते हैं मोर देन 5000 है, ठीक है. ओके, और अगेन जब हम ऑनर किलिंग की बात करते हैं तो ऑनर किलिंग के मोस्टली जो ऑनर किलिंग का विक्टिम है वो फीमेल बनती है. क्यों फीमेल बनती है? क्योंकि जो फीमेल है जब वो आपके कल्चर को
वेटेज नहीं देती, जब फीमेल जो है वो राइट टू मैरिज जो है कि वो शी इज गोइंग टू टेक दिस डिसीजन एट हर ओन विल, ठीक है, तो उसकी बेसिस पे उसको मार दिया जाता है इन द नेम ऑफ ऑनर, ठीक है। और अगर हम कल्प्रिट्स की बात करें, सो स्टिल दे आर गोइंग टू बी रिकॉग्नाइज, दे आर गोइंग टू बी नोन एंड दे आर गोइंग टू बी इंट्रोड्यूस एज हीरो, ठीक है, और वी आर गोइंग टू अप्रिशिएट देयर कैरेक्टर एज वेल। तो अगेन हम कहते हैं कि एक जो मेल है जो किलर है, उस किलर को आप एज ऑफेंडर के उसको ऑफेंडर के कॉन्टेक्स्ट में नहीं लेते, उसको एज आप जो है कल्प्रेट के कॉन्टेक्स्ट में नहीं लेते, स्टिल यू आर गोइंग टू रिवॉर्ड दैट पर्सन एज ए हीरो। तो हम कहते हैं कि इंडिविजुअल्स के पास एक जैसी अपॉर्चुनिटीज नहीं है डिपेंडिंग ऑन द कल्चर, के समटाइम ये कल्चर दूसरे को प्रीफर करता है। और इसी तरह जो ऑनर किलिंग है उसके मुख्तलिफ नेम, अगर हम पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट की बात करें, कारोकारी दैट इज गोइंग टू बी नोन इन सिंध, then you can talk of siyakari that is going to be known in Balochistan, kala kali that is known in Punjab, and tora tora that is going to be recognized in Khyber Pakhtunkhwa. ओके, नेक्स्ट जो पॉइंट है कि हम कहते हैं कि जो यूनिवर्सल ह्यूमन इक्वालिटी है ये क्यों यूटोपिक है, तो हम कहते हैं लैक ऑफ जेंडर्स फुल सोसाइटल पार्टिसिपेशन, कि जो इंडिविजुअल्स हैं इंडिविजुअल्स के पास इक्वल अपॉर्चुनिटीज नहीं हैं कि वो जिंदगी में उसके मुताबिक अपनी जिंदगी गुजार सके, ठीक है। उसमें एक जो है कि फॉर एग्जाम्पल वन यू टॉकिंग ऑफ राइट टू एजुकेशन, तो पूरी दुनिया में आपको पता है कि जो फीमेल लिटरेसी रेट है दैट इज लो, ठीक है। और जस्ट यू कैन टॉक ऑफ थ्री कंट्रीज, ठीक है, माली, नाइगर एंड साउथ सूडान। तो ये जो यूनेस्को की रिपोर्ट है, यूनाइटेड एजुकेशन एंड कल्चर ऑर्गेनाइजेशन की 2020 की रिपोर्ट, कि इन तीन कंट्रीज में जो फीमेल है उनका नंबर जो है दैट इज 4 मिलियन, ठीक है, हु आर आउट ऑफ स्कूल। अगेन कि मेल जो है उनको ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिलती है इन एजुकेशनल गोल्स एज कम्पेयर टू वुमेन। और अगर हम वर्ल्ड की बात करें कि हाउ मैनी बॉयज दे आर गोइंग टू गेट एनरोल्ड एट स्कूल्स एंड यूनिवर्सिटीज एट डिफरेंट एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, सो द नंबर इज 1.54 बिलियन, बट वेन यू टॉकिंग ऑफ वेमेन, तो वेमेन का जो नंबर है दैट इज 743 मिलियन, ठीक है, आउट ऑफ 1.54 बिलियन। ओके, अगेन फिर हम कहते हैं कि लो लेबर पार्टिसिपेशन, क्योंकि ऑब्वियसली उनके पास एजुकेशन नहीं है, तो जो अगर हम उनके राइट्स की बात करें, राइट टू जॉब की, तो क्योंकि दे हैव नो बेसिक क्वालिफिकेशन, दे हैव नो अप्रोप्रिएट स्किल्स ऑन द बेसिस ऑफ व्हिच जो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज हैं, स्टिल वो आप सेम नहीं है। ओके, अकॉर्डिंग टू ILO इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जो फीमेल है वो वर्ल्ड की पॉपुलेशन का जो वेमेन है, दे आर गोइंग टू कॉन्स्टिट्यूट हाफ ऑफ द टोटल पॉपुलेशन ऑफ द एंटायर वर्ल्ड, बट व्हेन वी आर टॉकिंग ऑफ देयर इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन, सो दे आर लेस देन 1/3 ऑफ द टोटल लेबर फोर्स। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो ये यूएन की रिपोर्ट है, सॉरी उससे पहले एडमिनिस्ट्रेशन की भी अगर हम बात करें, तो अगर हम एडमिनिस्ट्रेटिव रोल्स की या मैनेजरियल रोल्स की भी बात करते हैं, तो अगेन इसमें जो ILO के स्टेटिस्टिक्स हैं कि 1/7 की रेशियो है, कि अगर आपने 7 लोग रखने हैं एडमिनिस्ट्रेटर या मैनेजरियल पोजीशंस पे, तो 7 में से 1 फीमेल है, 6 जो है उनमें से 6 जो है दे आर मैन। तो अगेन हम कहते हैं कि आपके पास इक्वल अपॉर्चुनिटीज नहीं है, और दैट इज यूट्रोपिक। ओके, फिर अगर हम जो यूएनए की रिपोर्ट है 2016 की, इसमें ये है कि अगर जो फीमेल है 700 मिलियन वेमेन, दे आर लेस इन नंबर एज कम्पेयर टू मैन इन एम्प्लॉयमेंट। और अगेन एक तो वो एम्प्लॉयमेंट में कम है, दूसरा वेन यू टॉकिंग ऑफ देयर वर्किंग एनवायरमेंट, तो उसमें फिर फर्दर इशू आ जाता है कि उनको अंडर पेड है, ठीक है, और उनकी पुअर कंडीशन जो हैं, पुअर वर्किंग कंडीशन वो होती हैं, और उनकी लिमिटेड कैरियर प्रॉस्पेक्ट्स हैं, ठीक है। सो ये और इस चीज को हम कहते हैं कि इंडिविजुअल्स एक जैसे नहीं है। ओके, देन यू कैन टॉक ऑफ अ पैट्रियार्कल फैक्टर्स, के पैट्रियार्कल्स जो सोसाइटी के वर्ल्ड में इंडिविजुअल्स एक जैसे इसलिए भी ट्रेन किए जाते हैं ड्यू टू पैट्रियार्की, जिसकी वजह से देयर इज अ मोर मेल डोमिनेशन, और जो फीमेल है शी इज गोइंग टू बी ट्रीटेड एज अ ऑब्जेक्ट, और जो डिसीजंस हैं दे आर गोइंग टू बी इम्पोज फॉर मैन। Similarly, when you're talking of your certain decision, whether you are independent in taking certain decisions in your life, again the answer is no, because a male is going to be treated in the world in a different way as compared to a female. When a female comes to this world, she's going to be treated with despair as compared to a male baby. Okay. फिर हम कहते हैं कि okay, फिर एक तो उसको receive जब वो दुनिया में आती है लड़की, तो उसको अच्छे तरह से welcome नहीं होता। फिर before शादी, she's going to be treated as a property.
ऑफ हर फादर, शादी के बाद शी इज गोइंग टू बी ट्रीटेड एज अ प्रॉपर्टी ऑफ हर हस्बैंड एंड समथिंग लाइक दैट। फिर आप कहते हैं कि जो फीमेल के पास राइट है कि उसका राइट टू मैरिज, सो स्टिल शी इज नॉट इंडिपेंडेंट इनफ, और फोर्स मैरिजेस जिसको वनी या सवारा के टर्म भी यूज की जाती हैं, और अगेन अर्ली एज मैरिजेस। ठीक है, दुनिया में जो अभी अगर आप IMF की बात करें 2020 की रिपोर्ट की, तो दुनिया में 112 कंट्रीज, 112 कंट्रीज, यानी कि 112 वो कंट्रीज हैं जहाँ पे अर्ली एज मैरिजेस होती है। तो क्यों अर्ली एज मैरिजेस? अगेन अर्ली एज मैरिजेस का जो विक्टम है वो फीमेल ही बनती है, और क्यों बनती है? क्योंकि अगेन दैट इज अ पेट्रियार्कल थिंकिंग। ठीक है, और फीमेल स्टिल दैट इज गोइंग टू बी यूज ओनली फॉर सेक्शुअल पर्पजेस। ओके, एंड शी इज गोइंग टू बी ट्रीटेड एज अ चाइल्ड प्रोड्यूसिंग मशीन एज वेल। फिर हम कहते हैं कि सर्टन लीगल लकूनास हैं जिसकी वजह से इंडिविजुअल्स इक्वल ट्रीट नहीं होते। एक तो यह कि जो इंडिविजुअल्स हैं उनका जो ट्रीटमेंट, पनिशमेंट और प्रोटेक्शन जो है उनके पास इक्वल नहीं है, उनका फेयर मैकेनिज्म अवेलेबल नहीं है, जिसकी बेसिस पे जो ऑफेंडर है, ऑफेंडर को जो गिल्टी पर्सन होता है उसको आप अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर नहीं कर पाते। ये बेसिकली जो डाटा है ये ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान का डाटा है, कि वो कहते हैं कि 7800 केसेस दे वर गोइंग टू गेट रजिस्टर फ्रॉम 1994 टू 2008, इसमें जो कन्विक्शन रेट है दैट इज जस्ट 2%। ठीक, तो जब आप 2%, इट मींस कि ये एसिड अटैक से रिलेटेड ये डाटा था, कि जब इतने केसेस एसिड अटैक्स के, 7800 केसेस होते हैं एसिड अटैक्स के वेमेन के अगेंस्ट, और उसमें जो कन्विक्शन रेट है वो 2% है, तो ऑब्वियसली ज्यादा एसिड अटैक्स के वो जो चांसेस होंगे उनके जो रिपोर्टिंग के वो होंगे। क्यों? क्योंकि उसमें मेल को पता है कि हमें सजा नहीं मिलनी, तो हम के और उस वक्त क्योंकि आपने जो आपका लॉ है उसमें कुछ इश्यूज हैं जिसकी बेसिस पे आपका कंप्लाइंस, उसका जो कन्विक्शन रेट है दैट रिमेंस लो, या आपके इन्वेस्टिगेशन के इश्यूज हैं, ठीक है, या आपके रिपोर्टिंग के इश्यू, वट एवर, बट स्टिल हम कहते हैं कि कुछ ना कुछ लीगल कॉम्प्लिकेशन होती हैं जिसकी बेसिस पे जो कल्प्रेट्स हैं दे आर नॉट गोइंग टू बी पनिश्ड, रिजल्टेंटली आपका जो एक इनक्वालिटी है दैट इज गोइंग टू गेट मोर हाई। सिमिलरली जब आप बात करते हैं रिप्रेजेंटेशन की, ठीक है, रिप्रेजेंटेशन इन एनफोर्समेंट एजेंसीज, के इंडिविजुअल्स के पास इक्वल अपॉर्चुनिटीज कब होती हैं? जब इंडिविजुअल्स जो हैं दे आर गोइंग टू सीक रिड्रेसल मैयर्स इन केस ऑफ वॉलेशंस। लेकिन जब लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज में अगेन आप कहें कि वहां पे अगर जेंडर्स की इक्वल रिप्रेजेंटेशन नहीं होगी, अगेन वहां पे किसी एक जेंडर्स की डोमिनेशन होगी, तो वो उसी को सपोर्ट करेगा, दैट वुड बी अ यू कैन टॉक ऑफ बायसनेस, जिसकी बेसिस पे जो अगर हम जस्ट फॉर सेक ऑफ अंडरस्टैंडिंग कि हम अगर सेक्सुअल वायलेंस की बात करें, सो फीमेल जब अप्रोच करती हैं मेन को, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को अप्रोच करती हैं फॉर सपोर्ट, तो क्योंकि लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज में अगेन डोमिनेटेड अगर हम बात करें या डोमिनेशन है वो मेल की है, या जो आपको फिगर डोमिनेट नजर आती है वो मेन से एसोसिएटेड है, जिसकी वजह से वो सर्टेन बिजार क्वेश्चन करता है जिसकी वजह से फीमेल अनकंफर्टेबल फील करती है या इनकन्वीनियंट फील करती है, और वो समझती है कि बेहतर है कि उस केस को रिपोर्ट ही ना करे। ठीक है, तो अगेन हम कहते हैं कि जिसकी वजह से उसको वो जो उसका रिलीफ है वो उसको नहीं मिल पाता, और स्टिल दैट दिस इज समथिंग दैट इज गोइंग टू सपोर्ट इनइक्वालिटी। ओके, फिर अगर हम लॉ में ही देखें तो मैरिटल रेप स्टिल दैट इज नॉट गोइंग टू बी कंसिडर्ड एज अ क्राइम, ओनली यू कैन से अराउंड 19 कंट्रीज who have made such legislation that a marital rape is also going to be considered as a sexual violence and it's going to be considered punishable. But still, a country like Pakistan, so marital rape is not a crime and it's not going to be considered as offense. Similarly, when you talk about domestic violence, so domestic violence, अभी भी जो बहुत सारे कंट्रीज उसमें डोमेस्टिक इंक्लूडिंग पाकिस्तान डोमेस्टिक वायलेंस इज नॉट अ वायलेंस एट ऑल। ठीक है, आपने प्रोविंशियल लेवल पे तो लॉ मेकिंग की हुई है, बट नेशनल लेवल स्टिल अभी कोई लॉ मेकिंग नहीं है जिस पे आप इसको करें, जिसकी वजह से साइकोलॉजिकल वायलेंस, सम अदर इश्यूज जो होते हैं, और जो मेल है वो डोमिनेट रहता है और जो फीमेल है वो उसका विक्टिम बनती है। और सिमिलरली यू कैन टॉक ऑफ या फीमेल भी अगर डोमिनेट हो तो क्योंकि कोई वायलेंस ही नहीं है तो इसलिए वो दैट इज नॉट अ बिग इशू इन फैमिली, और इंडिविजुअल इक्वली ट्रीट नहीं होते। सिमिलरली यू कैन टॉक ऑफ एज फॉर मैरिज, तो एज फॉर मैरिज अगर हम इंटरनेशनल इसकी IMF की बात करें इंटर मॉनिटरी फंड की, तो इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड का जो क्राइटेरिया दैट इज 18 ईयर, एंड नॉर्मली दैट इज गोइंग टू दिस इज अ क्राइटेरिया दैट इज गोइंग टू बी फॉलोड इन ऑल फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज, बट व्हेन यू टॉकिंग ऑफ सम थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज एंड सेकंड वर्ल्ड कंट्रीज इंक्लूडिंग पाकिस्तान, एज फॉर मैरिज फॉर फीमेल दैट इज अ 16 ईयर रादर देन 18। तो हम कहते हैं क्योंकि आपका डिफरेंट लॉज हैं, डिफरेंट लॉज होने की बेसिस पे जो इंडिविजुअल के राइट्स हैं वो
वो डिफरेंट हो जाते हैं, और उन जिसकी बेसिस पे उनके जो राइट्स हैं इन टर्म ऑफ स्टार्टिंग देयर मैरिड लाइफ, इन टर्म ऑफ सम अदर राइट्स, एसोसिएटेड राइट्स, तो वो इंटायरली डिफरेंट हो जाएंगे। ओके, अगर हम बात करें कि इसमें ऑब्स्टेकल्स के एनफोर्समेंट ऑफ यूनिवर्सल ह्यूमन इक्वालिटी में, तो जो इसमें एक ऑब्स्टेकल है वो है आपका स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटीज के फेलियर, स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी के स्टेट इज नॉट गोइंग टू परफॉर्म इट्स रोल इन अ वेरी क्विक एंड डिसेंट वे, और जिसकी बेसिस पे हम कहते हैं कि देर इज अ मोर जेंडर बेस्ड वायलेंस। और अगर हम जेंडर बेस्ड वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट को देखें तो जो तीन औरतें, तीन में से जो एक फीमेल है वो विक्टम बनती है अपनी लाइफ में जेंडर बेस्ड वायलेंस का, जो कि वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है 2020 की। सिमिलरली हम कहते हैं देर इज अ लैक ऑफ पार्लियामेंट्री कंसिडरेशंस, ठीक है, कि आपने जो इश्यूज हैं, जो कि आप ये समझें कि जो आप आपको कानून साजी करनी चाहिए थी उस पे जो लेजिस्लेचर्स हैं दे आर नॉट गोइंग टू फोकस इनफ, जिसकी वजह से हम कहते हैं कि जो इंडिविजुअल्स हैं दे आर नॉट गोइंग टू बी ट्रीटेड इक्वली, ठीक है। और इसी तरह जब हम कहते हैं कि प्रिजंस ऑफ वॉर, कि आपने वो इवन प्रिजंस ऑफ वॉर के लिए भी आपने वो बना तो दिया कि आपने लॉ जो ह्यूमैनिटेरियन लॉ है कि हो प्रिजंस दे आर गोइंग टू बी ट्रीटेड, उनके कोई राइट्स हैं उनके, स्पेशली जब आप जिनेवा कन्वेंशन की बात करते हैं कि उनका जो एक तो जो है कि राइट टू बी ट्रीटेड विद रिस्पेक्ट, उसके अलावा उनका जो राइट टू मेडिकल ट्रीटमेंट है, सम अदर राइट्स हैं, बट स्टिल अगर हम वॉर्स की बात करें तो उसमें उसकी स्ट्रिक्ट कंप्लायंस नहीं होती, जिसकी बेसिस पे स्टिल उसमें वॉर्स में जो सेक्शुअल वायलेंस है वो बहुत ज़्यादा होता है। ओके, फिर हम बात करते हैं कि लैक ऑफ रिलायबल मीडिएशन मैकेनिज्म्स, कि जब दो पार्टीज या दो कम्युनिटीज में जब डिस्प्यूट होता है और अगर उसको वो एफिशिएंटली, डिलीजेंटली, इफेक्टिवली हैंडल नहीं कर पाएंगी तो ऑब्वियसली देयर वुड बी मोर वायलेशन ऑफ राइट्स, ठीक है, और आपके जो फ्रीडम है दैट इज गोइंग टू बी कम्प्रोमाइज। उसकी एग्जांपल ये है कि ये जो यूएस इन्वेजन ऑफ इराक है, अफगानिस्तान है, ठीक है, और आपके जो डिफरेंट अगर आप इंटरवेंशन की बात कर लें इसमें ये जो अफ्रीकन कंट्रीज हैं उसकी आप वो भी आप एग्जाम्पल्स दे सकते हैं, ठीक है, दैट्स ऑल। उसके बाद ये जो यूएस की जो टेंशन है डिफरेंट कंट्रीज के साथ, ठीक है, उसमें आप ईरान के साथ कर लें, नॉर्थ कोरिया की बात कर लें, ठीक है, ये से पहले वियतनाम के साथ, सो ऑल एग्जांपल्स यू कैन रिलेट हियर। देन यू कैन टॉक ऑफ ऑस्ट्रेलियन इंटरवेंशन इन द नॉर्दर्न ट्रेटी, ठीक है, कि उन्होंने भी वो जो उसमें इंटरवेंशन किया और उनकी जो फ्रीडम है उसको कॉम्प्रोमाइज़ किया और उनके जो डिफरेंट राइट्स दे वर गोइंग टू गेट कॉम्प्रोमाइज। हम कहते हैं कि आप जो जो ग्रुप्स हैं अगर वो अपने राइट्स को एक अच्छे तरीके से हैंडल नहीं करेंगे तो अगेन उनके जो फ्रीडम है that would be at stake. फिर हम कहते हैं कि ineffective role or lack of judicial review, ठीक है, कि आप sometime आप law बनाते हैं उस law में अगर कुछ issues हैं तो that is the role of judiciary to highlight and to provide justice, ठीक है, तो लेकिन वो जो justice है वो आपको नज़र नहीं आता। उसकी examples ये है कि for example हमारी society में ये जो honor killing है ये इसको crime declare किया गया 2005 में, लेकिन उसमें issue ये था कि अगर विक्टम माफ कर देगा या जो उसमें पार्टी है केस में अगर वो उसको अफेंडर को माफ देगा तो केस खत्म हो जाएगा, जिसकी बेसिस पे उसमें जो कन्विक्शन रेट है वो नहीं हो पाता था। अब इस पे जुडिशियरी ने भी कोई एक्शन नहीं लिया जिसकी वजह से वो चलता रहा और बजाय लॉ बनाने के वो केस कम होने के स्टिल वो बढ़ते रहे और इंडिविजुअल्स की जो अपॉर्चुनिटीज हैं दे वर गोइंग टू बी कम्प्रोमाइज्ड। सिमिलरली हम ये कहते हैं कि जो रेसिज्म है दैट इज अनदर इशू, ठीक है, कि रेसिज्म में आप ये कहते हैं कि ये जो चाइना चाइना की जो चाइनीज गवर्नमेंट है उन्होंने जो डिस्क्रिमिनेशन शो की अगेंस्ट द यूगर्स, ठीक है, या जो क्रिश्चियंस इंडोनेशिया में अटैक हुए, या जो असाइलम सीकर्स हैं उन्होंने जो डिफिकल्टी गेन की ऑस्ट्रेलिया में, उस हवाले से है, ठीक है, कि आप रेस जब आप रेसिज्म को वेटेज देते हैं तो आप दूसरे इंडिविजुअल्स को इन्फीरियर ट्रीट करते हैं और उनको आप उनके जो बेसिक राइट्स हैं उनसे भी आप उनको डिप्राइव करते हैं। और इवन आप वर्ल्ड वॉर सेकेंड की बात करें तो वर्ल्ड वॉर सेकेंड में भी अगेन जो एक इश्यू था दैट वाज अ रेसिज्म, और इस चीज को रियलाइज करते हुए फिर जो यूनाइटेड नेशन कमीशन ऑन ह्यूमन राइट्स जो था दैट वाज मेड इन 1946 और इसके जो मेंबर्स थे 18 थे और इसमें दो फीमेल थी और इसकी 81 मीटिंग्स हुई थी जिसके रिजल्ट में फिर यूनाइटेड नेशन डिक्लेरेशन ऑन ह्यूमन राइट्स दैट वाज गोइंग टू बी फाइनली पास्ड बाय द जनरल असेंबली ऑफ यूनाइटेड नेशंस इन 1948, ठीक है।
ओके फिर अगर हम बात करें अब्सेंस ऑफ जुडिशियल अकाउंटेबिलिटी, कि अगर एक तो है ना कि आपने चलो लॉ नहीं बनाया और लॉ बनाने के बाद आपने उसको उसमें कॉम्प्लिकेशंस हैं जिसकी बेसिस पे हम समटाइम अब ये कहते हैं कि जो बिग स्टेट्स हैं ठीक है, या जो फर्स्ट आप ये कह लें कि जो पावरफुल हैं जिनके पास वीटो पावर है, स्टिल वो समझते हैं कि उनकी क्वालिटी ना हो, तो आपका जो गैप है बिटवीन हैव्स एंड हैव्स नॉट वो स्टिल एग्जिस्ट करता है, जिसकी वजह से अगर आप फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज के इंडिविजुअल हैं तो आपके और तरह के राइट्स हैं, आपके और तरह के जो फ्रीडम है, और अगर आप थर्ड वर्ल्ड या सेकेंड वर्ल्ड कंट्रीज हैं तो आपके डिफरेंट क्राइटेरियन है, तो आपकी इक्वालिटी नहीं है। इसकी एग्जाम्पल्स ये है कि ये जो चाइना है, इंडिया है, रशिया है, इसराइल है, यूनाइटेड स्टेट्स है, इन्होंने कोशिश की कि जो ह्यूमैनिटेरियन है और ये जो ह्यूमैनिटेरियन लॉ है, ह्यूमैनिटेरियन लॉ के साथ साथ ये जो जीनोसाइड है वो इनके ऑफिशियल्स पे अप्लीकेबल ना हो, और इन्होंने डिफरेंट जो इंटरनेशनल प्रोसीडिंग्स हैं उनमें इंटरफेयर करने की कोशिश की। प्लस हम ये कहते हैं कि आपका जो इंटरनेशनल क्रिमिनल ट्रिब्यूनल फॉर रवांडा दैट वाज एनेक्टेड इन 1994, कि उसको टास्क दिया गया कि आपका मैंडेट ये है कि यू हैव टू फोकस जस्ट ऑन ह्यूटस एथनिक ग्रुप, और उसमें जो टट्सी एथनिक ग्रुप था दैट वाज एग्जाम्पल, कि उन्होंने जो जीनोसाइड किया है उसका वो मैंडेट ही नहीं था। इट मींस अगेंस्ट योर पॉलिटिकल इंटरेस्ट दे आर वेरी इंपॉर्टेंट कि आपने किसको अकाउंटेबल बनाना है और किसको आपने एग्जाम्प्ट करना है, तो अगेन देर इज अ लैक ऑफ ह्यूमन इक्वालिटी। और फिर हम कहते हैं डिले इन जस्टिस, कि अगर आपने जो वर्ल्ड वॉर सेकेंड थी उसके बाद आपने जीनोसाइड के लिए जो योगोस्लाविया है, योगोस्लाविया में जो जीनोसाइड हुई थी उसके लिए आपने एक ट्रिब्यूनल बनाया था जिसका नाम था इंटरनेशनल क्रिमिनल ट्रिब्यूनल फॉर योगोस्लाविया दैट वाज कॉन्स्टिट्यूटेड इन 1993। अब उसमें अगेन आपने वो कर तो लिया लेकिन उसकी जो प्रोग्रेस थी दैट वाज नॉट सेटिस्फैक्टरी, तो अगेन आप कहते हैं कि जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड, तो आपको जो है स्पीडी रेमेडी नहीं मिलती, इफेक्टिव रेमेडी नहीं मिलती, जिसकी बेसिस पे आप कहते हैं कि आपके पास जो इंडिविजुअल्स हैं, इंडिविजुअल्स दे आर नॉट गोइंग टू बी ट्रीटेड इक्वली। ओके अगर हम कंक्लूजन की बात करें तो हम कहते हैं कि जो यूनिवर्सल ह्यूमन इक्वालिटी है दैट हैज ऑक्यूपाइड अ परमानेंट प्लेस ऑन द एजेंडा ऑफ पॉलिसी मेकर्स, एकेडमिक्स एंड ऑर्गेनाइजेशन, द पब्लिक प्राइवेट एंड वॉलंटियर सेक्टर्स, एंड दिस इज पार्टली अ रिजल्ट ऑफ द ट्रेंड टुवर्ड्स अ मेनस्ट्रीमिंग जेंडर अपॉर्चुनिटीज अक्रॉस वेरियस डोमेन्स ऑफ पब्लिक लाइफ। स्टिल हम कहते हैं कि बहुत सारी जो है वो इम्प्रूवमेंट हुई है, आप राइट वोटिंग की राइट बात कर लें, आप सोशल प्रोटेक्शन की बात कर लें, एंटी डिस्क्रिमिनेशन लेजिस्लेशन की बात कर लें, एम्प्लॉयमेंट राइट्स की बात कर लें, या प्रोटेक्शन ऑफ वल्नरेबल ग्रुप्स की बात कर लें, कि आपने कहते हैं कि आप इसमें बहुत सारी और अपनी सोसाइटी में बहुत सारी अवेयरनेस दी है कि इंडिविजुअल्स को एक जैसा ट्रीट किया जाना चाहिए, और इस चीज़ के लिए आपने वेरियस इनिशिएटिव्स भी लिए हैं, फॉर एग्जाम्पल यूनाइटेड नेशन डिक्लेरेशन ह्यूमन राइट्स, फिर सीडा यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस ऑन ऑन ह्यूमन राइट्स, फिर बेजिंग कॉन्फ्रेंस, अब पिनोशे प्रेसिडेंट, पिनोशे प्रेसिडेंट ये था कि जिसमें ये कहा गया कि ये जो वॉर क्राइम्स हैं, वॉर क्राइम्स की इंटरनेशनल ज्यूरिसडिक्शन है कि कोई भी स्टेट उनको ट्राई कर ले ताकि वॉर क्राइम्स जो है उनको डिस्कर्ज किया जा सके। फिर आपका ये जो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है दैट वाज मेड इन 2002 ठीक है, कि जो वेरियस ट्रिब्यूनल्स में जिनको इंटर क्रिमिनल ट्रिब्यूनल्स में जिन लोगों को सजा हुई है वो अपील के तौर पे इंटर क्रिमिनल कोर्ट में जा सकते हैं। फिर ICRC इंटरनेशनल कमेटी ऑफ रेड क्रॉस 1863 जिसमें अगेन वॉर क्राइम से रिलेटेड था, और आई थिंक बाकी चीज़ों का आपको पता ही है, जो यूनिवर्सल यूनाइटेड नेशन डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स जो है इसमें बेसिकली 30 आर्टिकल्स थे, और इसमें जो आपके वेरियस सिविल पोलिटिकल रिलीजियस इकोनॉमिक राइट्स और कम्युनिटी राइट्स वर प्रोटेक्टेड। जो सीडा था इसमें नॉन डिस्क्रिमिनेशन को किया गया था कि फीमेल जो है उनको डिस्क्रिमिनेशन उनके अगेंस्ट नहीं की जाएगी, और दैट वॉज रेटिफाइड इन 1981 बट दैट वॉज अडॉप्टेड बाई यूनाइटेड नेशन इन 1979 ओके, और यूनाइटेड कॉन्फ्रेंस ऑन वुमेन जो थी ये 1993 में हुई थी ठीक है, इसमें ह्यूमन राइट्स और उनके जो सिविल राइट्स हैं, उनके रिप्रोडक्टिव राइट्स हैं उनको प्रोटेक्ट किया गया था। बीजिंग कॉन्फ्रेंस जो थी, बीजिंग कॉन्फ्रेंस में जो फीमेल्स की अगेन उनके जो स्पेशली जब हम कहते हैं ना जेंडर एंड डेवलपमेंट उसको सपोर्ट करते हैं, कि बीजिंग कॉन्फ्रेंस में ये कहा गया कि आपकी जो इकोनॉमिक गोल्स हैं वो थ्रू जेंडर इन्वॉल्वमेंट होने चाहिए। एक तो पहले तो ये कहता था ना फीमेल को जॉब होनी चाहिए, तो इसमें ये था कि आपकी जो डेवलपमेंट है वो डेवलपमेंट उस टाइम नहीं हो सकती जब तक फीमेल को एंगेज नहीं करेगी, आपकी इकोनॉमिक गोल्स आपको नहीं होंगी, तो इसलिए उनके जो इकोनॉमिक राइट्स हैं दे वर मोर प्रोटेक्टेड थ्रू बीजिंग कॉन्फ्रेंस एंड सो ऑन।
So whatever has done so far, nevertheless, important areas of inequality and justice remain untouched. ठीक है कि अगर हम कहते हैं कि स्टिल अभी भी दुनिया में जो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट है दैट इज वेरी हाई, इकोनॉमिक अब्यूज सोसाइटी में होता है, वो पे गैप का हो, वो ग्लास सीलिंग का हो, ठीक है, या वो इन टर्म ऑफ एक्सेप्टेंस ऑफ रोल का हो, सेक्सुअल अब्यूज जो है वो नंबर ऑफ केसेस ऑलरेडी आई हैव शेयर्ड सम स्टैटिस्टिक्स, पॉलिटिकल अब्यूज जो है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन जो है, आपके जो राइट टू एसोसिएशन है, राइट टू असेंबली है, ठीक है, कि दुनिया में कहीं पर डिक्टेटरशिप है, कहीं पर डेमोक्रेसी है, कहीं पर कुछ है जिसकी वजह से आपको इक्वल अपॉर्चुनिटीज नहीं है, फिर आपका ये जो यूनिवर्सल ह्यूमन इक्वालिटी है इज वन ऑफ द most powerful ideas of our time and has the capacity to profoundly reshape our relationship with the other, with one another. This is not to suggest that the rise of the idea of universal human equality has led to a global utopia. However, it is hard to deny that omnipresence of these ideas has provided a critical tool for positive advocacy in many situations, even though in many others it has failed to produce a real change. Regardless, the idea of human worth vis-a-vis human equality, the degree of social, moral, political, and legal persuasion not affected to this idea in contemporary society. Okay, so thank you very much for this video, and that is your quiz. Who could be, what could be another thesis statement? Who chaired UNDHR? Okay. ये बेसिकली UNDHR नहीं आना चाहिए, ये आना चाहिए था कि UNCHR, ठीक है, ये बेसिकली, चलिए मैं ही बता देता हूँ, एलेनर रूजवेल्ट थी, ठीक है, ये कमीशन ऑन ह्यूमन राइट्स है, नॉट डिक्लेरेशन है. नेक्स्ट, ह्यूमन इक्वालिटी इन एंशिएंट रोम किस तरह से थी, एंड वन कन्वेंशन लिमिट ऑल फॉर्म ऑफ डिस्क्रिमिनेशन वुमेन वाज एनफोर्स एंड व्हाट इज ICRC. ओके, thank you very much. If you have any question, please feel free to give your opinion in comment section, and thank you very much, and if you have not subscribed this channel so far, please do it.